नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने सरकारी नौकरी अलर्ट चैनल पर। रेलवे पुलिस भर्ती 2024 की नोटिफिकेशन आ चुकी है दोस्तों। रेलवे पुलिस यानी कि आरपीएफ, जिसमें आपका सब इंस्पेक्टर और जो कांस्टेबल है यानी कि हवलदार, आपकी इन दो पोस्ट पर आपकी भर्ती होनी है। 10वीं पास कैंडिडेट और जो ग्रेजुएशन पास हैं वो दोनों इस पर अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं जो कुल पद है आपकी 4660 पद हैं। सब इंस्पेक्टर कांस्टेबल की भर्ती है। वैसे तो इनको और भी ज़्यादा वैकेंसी निकालनी चाहिए थी दोस्तों, लेकिन फ़िलहाल तो इतनी ही वैकेंसी रेलवे ने निकाली है इस पोस्ट के लिए। आगे देखते हैं इसकी जानकारी। आरपीएफ एसआई का जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है यहाँ पर आप देख पाएंगे 1/2024 है और आरपीएफ कांस्टेबल की 2/2024 है। रेलवे पुलिस फोर्स यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के अंतर्गत ये जो भर्ती है वह निकाली गई है दोस्तों। ठीक है, मैं आगे चलते हैं। इम्पॉर्टेंट डेट्स यहाँ पर आप देख पाएंगे। एप्लीकेशन फॉर्म भरने की डेट है 15/4/2024 से 14/5/2024। लास्ट डेट आपकी पेमेंट की है 14/5/2024 और एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड आपका जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा हम शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको नोटिफाई कर देंगे। अतः चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। एप्लीकेशन फ़ी देख सकते हैं। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की 500 रुपये, एससी एसटी फिजिकली हैंडीकैप्ड की 250, सभी कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट के लिए 250 और करेक्शन अगर कोई करते हैं तो 250 रुपये चार्ज है। पेमेंट आप ऑनलाइन कर पाएंगे और रिफ़ंड जो आपकी जो एक फिक्स्ड अमाउंट है जो कि रिफ़ंड होगी आपकी बाद में, वो आपका पेपर 1 यानी कि CBT 1 के बाद अगर जो कैंडिडेट फेल हो जाते हैं तो उनकी रिफ़ंड हो जाएगी। 1 जुलाई 2024 तक यहाँ पर आप एज लिमिट देख पाएंगे। कांस्टेबल के लिए 18 से 28 साल और सब इंस्पेक्टर के लिए 20 से 28 साल आपकी एज लिमिट होगी। और इस एज लिमिट में आपकी दोस्तों 3 साल का एज रिलैक्सेशन जनरली सभी को दिया गया है कोविड-19 के कारण। इसके अलावा यहाँ पर आप देख पाएंगे सब इंस्पेक्टर की 452 पोस्ट है, कांस्टेबल की 4208 पोस्ट है। और सब इंस्पेक्टर के लिए बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए और कांस्टेबल के लिए 10th पास आप होने चाहिए किसी भी बोर्ड से इंडिया में। तो आप इन दोनों फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हो पाएंगे दोस्तों। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे की जानकारी देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हाइट है लड़कों की जनरल ओबीसी की 165 सेंटीमीटर, एससी एसटी में लड़कों की 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। फीमेल में जनरल ओबीसी की लड़कियों के लिए 157 सेंटीमीटर, एससी एसटी के लिए 152 सेंटीमीटर। 1600 मीटर की रेस होगी जिसमें लड़कों को जनरल ओबीसी में 5 मिनट 45 सेकंड में और एससी एसटी में भी 5 मिनट 45 सेकंड में दौड़ना होगा। और 1600 मीटर की ही रेस होगी आपकी सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए, जिसमें जनरल कैंडिडेट और ओबीसी के लिए 6 मिनट 30 सेकंड में दौड़ना होगा और 6 मिनट 30 सेकंड के लिए 6 एससी एसटी कैंडिडेट को भी दौड़ना होगा। और 800 मीटर की रेस होगी दोस्तों जो कि लड़कियों के लिए होगी, जिसको जनरल ओबीसी एससी एसटी सभी कैटेगरी की लड़कियों को 4 मिनट में दौड़ना होगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और 800 मीटर की जो रेस है दोस्तों वह आपकी कांस्टेबल पोस्ट के लिए होगी लड़कियों के लिए, जिसमें 3 मिनट 40 सेकंड में दौड़ना होगा लड़कियों को सभी कैटेगरी के। इसके अलावा यहाँ पर लॉन्ग जंप के लिए देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर के लिए 12 फीट का लॉन्ग जंप होगा लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए 9 फीट का लॉन्ग जंप होगा। लॉन्ग जंप कांस्टेबल के लिए 14 फीट का होगा लड़कों के लिए और 9 फीट का लड़कियों के लिए होगा। हाई जंप सब इंस्पेक्टर के लिए देख सकते हैं 3 फीट 9 इंच का लड़कों के लिए होगा और 3 फीट का आपका लड़कियों के लिए हाई जंप सब इंस्पेक्टर का होगा। हाई जंप कांस्टेबल देख सकते हैं 4 फीट लड़कों का होगा और 3 फीट लड़कियों को कूदना होगा हाई जंप में। ठीक है दोस्तों, तो ये शॉर्ट डिटेल्स ख़त्म हो चुकी हैं। अभी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ के अंतर्गत यह जो वैकेंसी है निकाली गई है। आरपीएफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के अंतर्गत यह भर्ती आ रही है। कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर भर्ती है। फॉर्म भरने की डेट आपको बताया जा चुका है। यहाँ पर आप सैलरी देख सकते हैं। सब इंस्पेक्टर का जो पे लेवल है 7 CPC के अनुसार 6 होगा और कांस्टेबल का 3 होगा। और आपका इनिशियल पे देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर का 35,400 बेसिक पे होगा इनिशियल स्टार्टिंग में, कांस्टेबल का 21,700 बेसिक पे होगा। मेडिकल स्टैंडर्ड B1 है आपके और वैकेंसीज 452 क्रमशः देख सकते हैं। 452 और 4,208 वैकेंसीज हैं टोटल और टोटल आपकी 4,660 वैकेंसीज हो जाएंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिस इंक्लूड्स अ रिलैक्सेशन ऑफ 3 years
वन टाइम मेजर ड्यू टू कोविड-19 पेंडेमिक, यानी कि सभी कैटेगरी के बच्चों को लिए 3 साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है कोविड-19 को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, एज लिमिट आपको जैसा यहाँ पर हमने ऊपर पहले ही बताया था 1/7/2024 तक आपकी अपर एज कैलकुलेट की जाएगी। ठीक है दोस्तों, और जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, कैंडिडेट्स वेटिंग फॉर रिजल्ट ऑफ प्रिस्क्राइब्ड एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन में हैं या 10th में हैं, जो अभी आप एलिजिबल नहीं हैं क्योंकि आपके पास रिजल्ट नहीं है, तो जब तक आपके पास रिजल्ट नहीं होता आप एलिजिबल नहीं होंगे। यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए दी है छूट, एक्स सर्विसमैन को छूट मिलेगी। इसमें 15% जो वैकेंसीज हैं वह लड़कियों के लिए रिजर्व रहेगी। और हाँ, फिजिकल एलिजिबिलिटी यहाँ पर देख सकते हैं, PWD कैंडिडेट जो हैं, यानी कि जो विकलांग श्रेणी में बच्चे हैं दोस्तों, वह इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। यहाँ पर गवर्नमेंट ने स्पष्ट कर दिया है पहले ही। मोड ऑफ एग्जामिनेशन देख सकते हैं, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसके बाद फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा और उसके बाद आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ी आपको बता दी गई है, 500 रुपये और 250 रुपये क्रमशः फीस है सभी बच्चों के लिए। और इसके अलावा इस वैकेंसी से संबंधित यहाँ पर हमने सभी जानकारियाँ कवर कर ली हैं। इसको अप्लाई करने का जो लिंक है दोस्तों, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है हर एक जोन से संबंधित। अगर आप यहाँ पर देखना चाहें तो वीडियो पॉज करके देख सकते हैं, और अप्लाई करने के लिए या फिर नोटिफिकेशन देखने के लिए आप इन्हीं वेबसाइट का प्रयोग करें, कोई फ्रॉड वेबसाइट का प्रयोग ना करें। तो दोस्तों, इस पोस्ट से संबंधित जो सभी जानकारियाँ थीं यहाँ पर हमने कवर कर ली हैं। और ऐसे ही अगर आपको 100% जेन्युइन अपडेट चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों। और इसके अलावा इस वीडियो का PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल और जय हिंद दोस्तों।